नमस्कार दोस्तों, मैं देशराज सिंह, न्यूरोथेरेपिस्ट। मैं आपको आज एक मैजिक पॉइंट बताने जा रहा हूँ खांसी के लिए। 5 लिम्स, मतलब कि हम जो लिम्स एक्टिवेट करते हैं उसको हम न्यूरोथेरेपी में लिम्स के नाम से जानते हैं। और जो हम खांसी के लिए देंगे तो 5 लिम्स देंगे। वो दिया कैसे जाएगा? वो ग्रोइंग एरिया के इस भाग में देते हैं जहाँ हमारा गांठें होती हैं, इनके पास में। ऐसा अंगूठों से भी दे सकते हो, बेस्ट रहेगा हथेली से। इसको ऐसे ऊपर की तरह उठाते हैं और 6 सेकंड के लिए प्रेशर रखते हैं, छोड़ देंगे, फिर दोबारा से देंगे, फिर तीसरे नंबर पर देंगे, ये 5 लिम्फ हो गए। इसको हमें 3 बार रिपीट देना है। 3 बार रिपीट देना है 1-1 मिनट के गैप पे। तो आपको कैसे भी खांसी हो उसमें काफ़ी रिलीफ देगा ये, बहुत अच्छा।